ये है डायना स्टॉर्म राइडर जनरेशन 3 पीसीपी एयर राइफल। आप सबको पता है ये एक कमाल की रेगुलेटेड पीसीपी एयर राइफल है, मतलब पहले शॉट से आखिरी शॉट तक सेम पावर मिलेगा। ये काफी अफोर्डेबल है इंपोर्टेड एयर राइफल में। अगर आपको इसे परचेस करना है तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर हमारे वेबसाइट airsoftgunindia.com पे जाकर खरीद सकते हैं। ये बाकी पीसीपी एयर राइफल के मुकाबले काफी अफोर्डेबल है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में। टिल देन गाइस, हैव फन।